be the one, wanna save you. Wanna be the one, wanna save you. Wanna be the one, wanna save you. Let me be the one, wanna save you. हे गाइस, वेलकम टू माय चैनल। और आज मैं करने जा रहा हूँ मेंटा MT41 गेमिंग सेट की अनबॉक्सिंग। अगर आप गेमर है और आपको लो प्राइस में एक बढ़िया कीबोर्ड, माउस और हेडसेट चाहिए तो इससे बढ़िया ऑप्शन आपको कहीं नहीं मिलेगा। तो ये है MT41 मेंटा, रेड गियर मेंटा। तो चलिए करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग और देखते हैं क्या क्या है बॉक्स कंटेंट। तो सबसे पहले मैं बात करूँ इसकी पैकेजिंग की, तो अमेज़ॉन वालों ने पैकेजिंग के नाम पे इतना घटिया काम किया है। सिर्फ प्लास्टिक से रैप कर दिया ऐसे और कुछ नहीं। तो रैपिंग के मामले में और डिलीवरी के मामले में अमेज़ॉन ने बेकार काम किया है। ओके, तो चलिए इसे अनरैप करते हैं। ये रहा मेरा नाइफ़। सो बेसिकली मैं अनबॉक्सिंग वीडियोस बनाता नहीं हूँ और अनबॉक्सिंग करता नहीं हूँ, क्योंकि मेरा एक गेमिंग चैनल है और गेमिंग चैनल पे अनबॉक्सिंग सो मैंने इसे अनबॉक्स कर लिया और आप देख सकते हैं बॉक्स। तो मैं एक बार बॉक्स का भी फिजिकल रिव्यू करके दिखाता हूँ आपको। बात करें बॉक्स के राइट साइड पे, तो हमें यहाँ सारी चीज़ों के स्पेसिफिकेशन देखने को मिलते हैं। यहाँ माउस पे हमें 5 मिलियन क्लिक्स देखने को मिलते हैं और अच्छी खासी लेंथ है। कीबोर्ड में तो 3 लाइटिंग है RGB के, बाकी सब अच्छे हैं। हेडफोन की तो क्वालिटी बहुत अच्छी है, बैस वगैरह सब कुछ अच्छे हैं इसके, और लेंथ भी ब्रेडेड केबल है। और बात करें बॉक्स के फ्रंट साइड पे, तो हमें यहाँ पे देखने को मिलता है मेंटा 4.1 का लोगो और MT41 लिखा हुआ है, और यहाँ पे कीबोर्ड और हेडफोन्स के पिक्चर्स बने हैं। और नीचे कॉर्नर में लिखा है मेम्ब्रेन गेमिंग कीबोर्ड, जो कि सबको पता चले इससे कि ये मेम्ब्रेन कीबोर्ड है, क्योंकि लोग सोचते हैं मैकेनिकल कीबोर्ड है। ओवरऑल पैकिंग ठीक ठाक है। और बात करें बॉक्स के पीछे, तो यहाँ पे सारी चीज़ों के पिक्चर्स बने हैं। हेडफोन, गेमिंग कीबोर्ड, गेमिंग माउस और माउस पैड, और रेड गियर की ब्रांडिंग दी हुई है। बात करें बॉक्स के राइट साइड पे, तो नीचे मेंटा 4.1 लिखा है, और यहाँ सबसे अच्छी चीज़ लिखी है एवरीवन इज़ ए गेमर, और ऊपर रेड गियर की लोगो। सो गाइस, ये रहा रेड गियर का बॉक्स। अब हम इसे ओपन करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको बता दूं, ये रहा हमारा गेमिंग माउस, ये रहा हमारा गेमिंग कीबोर्ड, ये रहा हमारा गेमिंग हेडसेट, और ये है माउस पैड। सो मैं आपको एक बात बता दे रहा हूँ, सबको लगता है कि ये मैकेनिकल कीबोर्ड है, बट एक ये मेम्ब्रेन कीबोर्ड है। आप ये देख सकते हैं, मेम्ब्रेन गेमिंग कीबोर्ड, इट्स नॉट अ मैकेनिकल कीबोर्ड। ओके, सो चलिए ओपन करते हैं और देखते हैं क्या क्या इसमें पहले हमें मिलता है। सबसे पहले हमें मिलता है एक रेड गियर का गेमिंग माउस पैड। सो ये काफ़ी हैवी है, थोड़ी हैवी है ये, और ये इसके लेंथ भी अच्छी है और हाइट भी अच्छी है, और बहुत ही मोटी है ये। आप शायद देख पा रहे हो कि नहीं, बट ये बहुत मोटी है, ये देखिए। ओके, तो मैं इसे ओपन करता हूँ और आपको दिखाता हूँ। सो गाइस, ये देखिए काफ़ी सॉफ्ट है, मतलब इस पर मज़ा ही आ जाएगा गेम खेल के यार। ये देखिए बड़ा सा G लिखा है यहाँ, गेमर्स भी बोल सकते हो या रेड गियर बोल सकते हो, और यहाँ पे रेड गियर की ब्रांडिंग दी हुई है। सो अभी से हम साइड में रखते हैं और हमारे नेक्स्ट कंटेंट की तरफ बढ़ते हैं। सो गाइस, उसके बाद हमें मिलता है हमारा गेमिंग हेडसेट। तो गेमिंग हेडसेट का स्पेसिफिकेशन तो मैं आपको बता ही दिया हूँ। ये यहाँ पे हमारा LED लाइट है, और बात करें इसके ऊपर साइड, तो यहाँ पे एक रेड गियर की ब्रांडिंग दी हुई है, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ रेड गियर की ब्रांडिंग दी हुई है, और हमारे यहाँ दोनों साइड LED है। सो गाइस, मैं एक चीज़ क्लियर कर दूँ, जिन लोग को लगता है ये मेटल का बना है, ये मेटल का नहीं बना है। आप देख सकते हैं मेटल का नहीं है, ये सिर्फ कपड़ा है टाइप का, और ये काफ़ी कंफर्टेबल हेडफोन है, मतलब गेमिंग के लिए आपके लिए बहुत कंफर्टेबल है। और ये हमारा माइक्रोफोन है। बात करें केबल की, सो गाइस ये एक ब्रेडेड केबल है, मतलब इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी है। ये देख सकते हैं आप, ये एक ब्रेडेड केबल है और ये बहुत स्ट्रॉन्ग है। और हमारा यहाँ पे मिलता है आपको 3.5 mm जैक, हेड माइक्रोफोन जैक, और हमारा ये लाइट के लिए जैक, जो हमारा LED लाइट वहाँ पे है। सो
अब हम इसे भी साइड रखते हैं और हमारे नेक्स्ट कंटेंट की तरफ बढ़ते हैं। सो गाइस, ये रहा हमारा माउस। हाँ, ये एक गेमिंग माउस है, मैंने आपको बताया जैसा कि पिक्चर लिखा। सो इसे ओपन करते हैं तो सबसे पहले हमें हमारा माउस देखने को मिलता है, इसे भी निकाल लेते हैं। सो गाइस, आप ये देख सकते हैं क्या बॉम माउस है। एक गेमर के लिए माउस बहुत ही कंफर्टेबल माउस है। और आप यहाँ देख सकते हैं एक अच्छा सा मेटालिक लुक टाइप का दिया है, मैट ब्लैक कलर का यहाँ पे। ओके, ये अब हमारा यहाँ पे DPI सेटिंग के लिए दिया है। आप यहाँ से DPI कम कर सकते हो, यहाँ से DPI बढ़ा सकते हैं। एक क्लिक यहाँ पे, माउस स्क्रॉल। बात करें केबल की तो केबल भी इसमें भी हमें ब्रेडेड केबल मिलता है और इसकी भी क्वालिटी और लेंथ काफ़ी अच्छे हैं। आप देख सकते हैं, ये देखिए इतनी अच्छी क्वालिटी है। और यहाँ पे यूज़ भी दिया है, ये देख सकते हैं। और हमारा एक बटन यहाँ पे भी आपको मिल जाता है, 2 यहाँ। हाँ, आप इसे अपने हिसाब से प्रोग्राम कर सकते हैं कि आपको इसे कैसे यूज़ करना है। और यहाँ पे हमें एल्यूमिनियम का देखने को पीछे बैक साइड में हमें मिलता है। यहाँ पे ये देख सकते हैं आप, काफ़ी अच्छा माउस है। मतलब इस प्राइस में ये माउस मिलना बहुत ही अच्छी बात है। और हमें बॉक्स के साथ साथ हमें एक ड्राइवर CD मिलती है, देख सकते हैं। ये हमारे ड्राइवर की मैंटक CD है। और एक हमें ये क्विक स्टार्ट गाइड मिलता है जिसमें इसमें दिखा है DPI वगैरह दिखा है, लूप बटन्स वगैरह। सो आप पढ़ लीजिएगा इसे। और ये हमारा ड्राइवर CD। और नेक्स्ट कंटेंट की तरफ, हमारे मेन कंटेंट की तरफ बढ़ते हैं। मतलब मेन तो हमारा यही है भाई, हम लोग इसी को देख के मंगाए हैं। सो इसे भी निकाल लेते हैं हम। तो गाइस, आप देखिए, ये देखिए क्या, मतलब भाई क्या कहना, नो वर्ड्स इसके लिए। सबसे पहले इसकी मैं बात करूँ तो ये हमारा एल्यूमिनियम का है। ये चीज़, ये जो पाम रेस्ट है हमारा, ये एल्यूमिनियम का है। और ये देखिए, ये हमारा फ्लोटिंग बटन्स है सारे। ये सब फ्लोटिंग बटन्स आप देख सकते हैं कितना ऊपर है ये, इसे हम फ्लोटिंग बटन्स कहते हैं। सो गाइस, आप देख सकते हैं ये कितना अच्छा लग रहा है देखने में भी। और बात करें इसके साउंड की तो आप सुन सकते हैं साउंड इसकी। आप देख ही सकते हैं। और बात करूं केबल की तो इसमें भी हमें ब्रेडेड केबल मिलता है, जो कि आप देख सकते हैं ये पूरा ब्रेडेड केबल है। और ये हमारा USB, ये देखिए कितना अच्छा है, ये पूरा USB केबल है। अब हम इसे कनेक्ट करते हैं अपने PC के साथ और आपको दिखाते हैं। सो गाइस, मैंने फाइनली इसे प्लग कर दिया अपने PC में और आप देख सकते हैं इसकी RGB लाइटिंग। इसमें ज़्यादा कलर्स नहीं है, इसमें 3 कलर्स है, मैं आपको दिखाता हूँ। और ये जो कलर है वो हाँ स्क्रीन लॉक से चेंज होता है। जैसे ये कलर है जो पिंक कलर है, आप बोल सकते हो। और एक में तो लाइट ऑफ हो जाती है। ये मेरा फेवरेट कलर है जो कि रेड एंड एक ब्लू। सो गाइस, ये कलर है। और इसका एक और फीचर है, मैं आपको दिखाता हूँ। अगर हम फंक्शन की और स्क्रीन लॉक की होल्ड करें देन इसमें, इसको कहते हैं ब्रीदिंग मोड। इसमें कलर्स ऑटोमेटिक चेंज होते रहते हैं, आप ये देख सकते हैं। सो गाइस, ये रहा हमारा गेमिंग माउस। ये आप देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है। इसमें भी कलर ऑटोमेटिक ही चेंज होता है एंड आप मैनुअल भी चेंज कर सकते हैं, ऐसी बात नहीं है। ये देखिए जैसे कि ऑटोमेटिक कलर चेंज हो रहा है। और ऊपर जो बटन है हम उससे भी कलर चेंज कर सकते हैं प्लस माइनस के हिसाब से। ये देखिए रेड हो गया, देन ये पिंक एंड ब्लू। ये हमारा गेमिंग माउस है और ऊपर रेड कलर की ब्रांडिंग अच्छी खासी दिख रही है। तो ओवरऑल माउस भी बहुत अच्छा है। आप DPI भी सेट कर सकते हैं। उसकी मैक्सिमम DPI 3200 DPI तक जाता है। ये मैक्सिमम DPI 3200 है। सो गाइस, आप देख सकते हैं ये हमारा गेमिंग हेडसेट। ये भी ऑटोमेटिक कलर चेंज होता है। ये देखिए इधर ग्रीन एंड इधर रेड। सो ये काफ़ी कंफर्टेबल है, आप ऐसे ही बता रहा हूँ मैं। ये देखिए काफ़ी कंफर्टेबल है। आपको हाथ में ही मेरे देख कर ही पता चला कि कितना बड़ा यूज़ है। ये देखिए ऑटोमेटिक इसमें भी कलर चेंज होता है। सो गाइस, आपको अगर ये वीडियो पसंद आया तो इसे प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें क्योंकि अब मैं गेमिंग वीडियोस लाने वाला हूँ। सो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए ताकि मैं जैसे भी कोई वीडियो डालूँ आपके पास तुरंत पहुँचे। थैंक्स फॉर वॉचिंग।